اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کرائم ٹوڈے میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اس دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ ناظرین، آج پنجاب یونیورسٹی ان جامعات میں سے شامل ہے جن کا شمار پاکستان کی درجہ اول کی جامعات میں ہوتا ہے۔ یہ جامعہ جو ہے، یہ یونیورسٹی جو ہے، طلبہ کے کردار سازی کے اندر کردار ادا کیا کرتی تھی، لیکن آج وہاں پر جو صورتحال رہی اور یہ صورتحال جو آج پیدا ہوئی، وہ گزشتہ کئی دنوں سے یہی صورتحال وہاں پر نظر آتی ہے۔ جب بھی کبھی کوئی اور طلبہ یونین وہاں پر کچھ پروگرام کرنے کی کوشش کرتی ہے تو وہاں پر اسی قسم کی صورتحال پیدا ہوتی ہے جو آج ہوئی۔ آج جامعہ پنجاب کے اندر جب پختون اور بلوچ طلبہ جو ہے وہ وہاں پر ایک کلچرل فیسٹیول منا رہے تھے، لاہور کسی پنجابی کی جگہ نہیں، یہ پورے پاکستانیوں کی جگہ ہے، چاہے ان کا تعلق بلوچستان سے ہو چاہے پختون سے ہو، یہ شہر پورے پاکستان کا شہر ہے۔ یہ جامعہ پنجاب پورے پاکستان کے رہنے والوں کی جامعہ، یہاں پر ان کو مکمل طور پر آزادی ہے کہ اپنے کلچرل ڈے منائیں، جس طرح کی سرگرمیاں وہ بہترین کرنا چاہتے ہیں، جو قانون اور ضابطے کے اندر رہتے ہوئے ہوتی ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ آج وہاں پر جو صورتحال ہوئی، وہاں پر بلوچ اور پختون طلبہ کو جو ہے وہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ان کی جو فیسٹیول تھا اس کو برباد کر دیا گیا، تہس نہس کر دیا گیا۔ داؤد کاکڑ ہمارے ساتھ موجود ہیں، داؤد کاکڑ کا تعلق پنجاب یونیورسٹی سے ہے، پنجاب یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ آج صورتحال ہوئی کیا۔ داؤد کاکڑ، ہمیں ذرا بتائیے گا کہ آج آپ نے جو پروگرام وہاں پہ منعقد کیا، اس کی آپ نے کسی سے اجازت لی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسنین صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آج جو پروگرام وہاں، اس کا پہلے ہم نے تقریباً دس دن پہلے ہم نے وہاں اس کی اپروول لی تھی اور یونیورسٹی انتظامیہ نے ہمیں دی، اور دس دن کے بعد ہم جب صبح کلچرل شو منا رہے تھے، ہمارے ساتھ پنجاب کے لوگ بھی تھے، ہمارے ساتھ سندھ کے لوگ بھی تھے، ہمارے ساتھ بلوچستان کے لوگ بھی تھے، اور ہمارے ساتھ چاروں صوبوں کے لوگ تھے، یعنی ہم چاروں صوبوں کا کلچر منا رہے تھے۔ اور اچھا، یعنی کہ جو کلچر آپ وہاں پر منا رہے تھے وہ کسی ایک صوبے سے نہیں تھا، ایک پورے پاکستان کے جو صوبے میں، پاکستان بھر میں جو بسنے والے لوگ ہیں ان کا کلچرل ڈے تھا، کسی ایک مخصوص صوبے کا نہیں تھا۔ اگر کسی ایک صوبے کا بھی ہوتا تو ہمارے سر آنکھوں پر، ہمارے دل میں جگہ ہے بلوچ بھائیوں کے لیے، اپنے پشتون بھائیوں کے لیے۔ لیکن آج جو صورتحال ہوئی، سے مجھے ذاتی طور کے اوپر امبیرسمنٹ محسوس ہوتی ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پنجاب جو ہے وہ بڑا دل ہے۔ اس وقت ناظم اعلیٰ اسلامی جمعیت طلبہ اسامہ اعجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسامہ اعجاز پوری پاکستان میں جو اسلامی جمعیت طلبہ ہے ان کے ناظم اعلیٰ ہیں، ان کے ہیڈ ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ آخر ایسا کیا جرم کر دیا تھا ان بلوچ اور پشتون اسٹوڈنٹس نے کہ ان کے ساتھ یہ سلوک روا رکھا گیا۔ اسامہ اعجاز صاحب، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ میرا خیال ہے کہ ہمارا رابطہ ان سے منقطع ہو گیا۔ ہم کوشش کریں گے کہ دوبارہ اسامہ اعجاز صاحب سے رابطہ کریں اور ان سے پوچھیں کہ آخر ایسا کیا جرم کیا تھا ہمارے بلوچ اور پشتون بھائیوں نے کہ ان کے ساتھ یہ سلوک روا رکھا گیا۔ داؤد کاکڑ، آپ سے گفتگو ہماری جاری تھی، آپ بتائیے کہ آخر ایسا آپ لوگوں نے وہاں کیا کر دیا کہ اس قسم کا جو ہے وہ طوفان بدتمیزی جو ہے وہ بپا کر دیا گیا؟ یہ سر، صبح جب ہم کلچر منا رہے تھے تو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ اس میں سندھی، بلوچی، پٹھان اور پنجابی سب شامل تھے، اور ہم سب کا کلچر سٹال ہم نے لگائے ہوئے تھے، پنجابیوں کا الگ سٹال ہم نے لگائے ہوئے تھے جس میں ان کے کلچر کے جو چیزیں تھے وہاں پہ پڑے ہوئے تھے۔ ان لوگوں نے تقریباً ایجوکیشن منسٹر جب آئے، ایچ ایس سی منسٹر وہاں پہ آئے، وہ بیٹھے رضا علی گیلانی وہاں پہ آئے، جب وہ جانے لگے 10 منٹ کے بعد پولیس کے سرپرستی میں ان لوگوں نے ہم پہ حملہ کیا، اور حملہ کرنے کے بعد ہمارے ٹینٹس، ہمارے جو کلچر کی جو چیزیں پڑی ہوئی تھے سب کو ستیاناس کر دیا، ان کا سب چیزوں کو جلایا، سب چیزوں کا مطلب تباہ و برباد کر دیا سب چیزوں کا۔ جی، یہاں روکوں گا میں داؤد کاکڑ آپ کو۔ اسامہ اعجاز، ناظم اعلیٰ اسلامی جمعیت طلبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ اسامہ اعجاز صاحب، خوش آمدید۔ جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اسامہ بھائی، یہ بتائیے کہ آج کیا واقعہ ہو گیا، کیا پختون اور پشتونوں نے وہاں پر ایسا کیا کر دیا کہ آپ نے وہاں پہ سب کچھ تہس نہس کر دیا؟ آپ یہ بات کٹ رہی ہے، دوبارہ سوال کیجیے گا جی۔ اسامہ اعجاز صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آخر پشتونوں نے اور بلوچوں نے وہاں پہ ایسا کیا اقدام کر دیا کہ آپ نے پنجاب یونیورسٹی کو میدان جنگ بنا دیا، ان کے ٹینٹ اکھاڑ کے پھینک دیے، ان کا ایکوپمنٹ جلا کے راکھ کر دیا؟ لیکن جی، بات یہ ہے کہ اسلامی جمعیت طلبہ نے اپنی 7 روزہ مہم کا آغاز کیا تھا ہمارے پاکستان کے نام سے، جس میں 21, 22, 23 کو ہمارے پروگرامات طے تھے، 21 کو تصویری نمائش، 22 کو ریلی، 23 کو سیمینار، اور اس کا طالبات کا پروگرام۔ ایسا نہیں تھا کہ یہ پہلے یونیورسٹی انتظامیہ اور پولیس انتظامیہ کے علم میں نہیں تھا،
इनको पहले बताया गया कि ना तो ये जो आज इशू हुआ पख्तून कल्चर डे इन्होंने बनाया, समझ में ये बात नहीं आती ना इस दिन की कोई इंटरनेशनल कोई हकीकत है इंटरनेशनल लेवल पे ना कौमी लेवल पे। तो ये जब पूरा मुल्क हमें पाकिस्तान की तकारीफ में मसरूफ था, ये पख्तून कल्चर डे बीच में कहाँ से आ गया, इसके ऊपर सोचना चाहिए। और इससे इस सारी अलार्मिंग सिचुएशन से मैंने इंतजामिया और पुलिस इंतजामिया यूनिवर्सिटी इंतजामिया को बकायदा एप्लीकेशन दी कि ये मामला किसी और तरफ जा रहा है, इसको चेक करें। और आज जब हमने अपनी नजरिया पाकिस्तान के हवाले से तस्वीरी नुमाइश का सुबह आगाज किया तो इन लोगों की तरफ मुसलसल आ रहे थे कि हम आपका प्रोग्राम खराब करेंगे। तो ऐसी सूरत हाल में दोबारा मैंने पुलिस को भी इंगेज किया, एडमिनिस्ट्रेशन को भी इंगेज किया, लेकिन देखना ये देखें इन्होंने जाकर फिर तालिबान के प्रोग्राम के ऊपर हमला किया। सुनैया रही काजी साहिब वहाँ मौजूद थी, उनके साथ बदतमीजी की, उनकी फोटो मौजूद है, वीडियो मौजूद है। ये कहाँ का तुक है कि आपका मसला कहीं और हो, जाके आप तालिबान के ऊपर हमला करें, तालिबान को उसामा मैं यहाँ आपको रोकूंगा, उसामा यहाँ रोकूंगा मैं आपको। यहाँ पर एक बात जो भी सामने आई है वो ये है कि आपकी जानिब से यह इल्जाम आयद किया जा रहा है कि जो दूसरी तलबा तंजीम थी जिनका ताल्लुक बलोच और पश्तून से था उन्होंने तालबात के ऊपर हमला किया, क्या आप यही बात कह रहे हैं? नहीं देखें ये कोई तंजीम नहीं है यहाँ पर, ये ना कोई इनके कोई सियासी पार्टी है ना कोई तंजीम है, ये पता नहीं कुछ लोग हैं यहाँ पर बाकी बाहर से आते हैं। आगे इन्होंने पहले भी 11 फरवरी को भी यही इशू किया और यूनिवर्सिटी इंतजामिया को हमने ये रिकॉर्ड में चीजें मौजूद है, यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने साफ कार्रवाई की, पुलिस को बताया और यूनिवर्सिटी इंतजामिया के खिलाफ लेटर्स नहीं डाले। आप एडमिनिस्ट्रेशन से इस सिलसिले में रब्ता कर सकते हैं, कोई तंजीम नहीं, कोई नहीं। अगर कुछ ऐसा था, अगर कुछ ऐसा था कि ये गैर जामिया के लोग थे, ये पंजाब यूनिवर्सिटी से इनका ताल्लुक नहीं था, तो आप नहीं समझते कि इस हवाले से पंजाब यूनिवर्सिटी इंतजामिया को जो एक्शन लेना चाहिए था बजाय इसके कि आप लोग मैदान के अंदर कूद पड़े, आप लोगों ने तोड़फोड़ की, इज इट जस्टिफाइड? सारी चीजें रिकॉर्ड में मौजूद हैं, सीएसओ साहब को आप लाइन पे ले सकते हैं, यूनिवर्सिटी के आरओ साहब को ले सकते हैं, स्टाफ साहब को ले सकते हैं, सब रात तक हमने लोगों को तमाम इंफॉर्मेशन पहुंचाएंगे, एप्लीकेशन पहुंचाएंगे, मामला किसी और तरफ जा रहा है। मुझे इमरान साहब सीमा के ऊपर पहले भी यूनिवर्सिटी के अंदर ये लोग काम करते रहे हैं, अब जो मौजूदा वाइस चांसलर बड़े अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी के अंदर एकेडमिक माहौल में फ्रोक दे रहे हैं, यूनिवर्सिटी की फिलहाल बेहतरीन एकेडमिक माहौल जो है वो बेहतर हो रहा है। यहाँ पर मार धाड़ का बाजार गर्म है और आप कह रहे हैं एकेडमिक माहौल जो है वो बेहतर हो रहा है? आप हमारे साथ ही रहिए, दाऊद काकड़ हमारे साथ मौजूद है, दाऊद काकड़ कोई बात करना चाह रहे हैं। जी दाऊद क्या कहना चाहेंगे आप? ये कह रहा है कि एकेडमिक माहौल हम इस तरह बेहतर कर रहे हैं। मुझे दाऊद ये बताइए कि आपने तालबात के ऊपर हमला किया था? सर ये सबूत ला के हमें दिखाए तो हम आज यूनिवर्सिटी से हमें रेस्टिकेट कर दे, हमें एक्सपेल कर दे। दूसरी चीज ये बताइए कि आपने प्रोग्राम के लिए कोई इजाजत ली थी पंजाब यूनिवर्सिटी से? 10 दिन पहले आप यूनिवर्सिटी इंतजामिया से पूछ सकते हो कि 10 दिन आपके पास कोई तहरीरी इजाजतनामा मौजूद है? तहरीरी इजाजतनामा तो इस टाइम मैं नहीं लाया हूँ, आप यूनिवर्सिटी इंतजामिया से आप पूछ सकते हो कि सब चीजें वहाँ उनके साथ मौजूद है, आप वीसी से पूछ सकते हो, यूनिवर्सिटी इंतजामिया से पूछ सकते हो। लेकिन असल मसला क्या था? असल मसला ये था, ये लोग करना चाहते थे, हमें इन लोगों ने पहले से प्लान किया हुआ था, हम 21 को हालांकि का कोई वो नहीं था, जब हमने कल्चर डे का 21 दिन को ऐलान किया तो इसने कसदन 21 तारीख को इन लोगों ने अपना प्रोग्राम भी रखा। अच्छा उसामा जो इस वक्त बात सर में ये दाऊद काकड़ जो इस वक्त उसामा ने एक पॉइंट रेज किया कि एक तरफ जो है वो 23 मार्च के हवाले से तकरीबात मुनक्कद की जा रही हैं जिसमें पूरे पाकिस्तान को इन्वॉल्व किया जा रहा है, यकजान किया जा रहा है, और आप एक सूबाई जो है वो तकरीब मुनक्कद करने जा रहे थे, इस वजह से भी उन्हें कुछ थोड़ा सा गुस्सा है? ये मेरी बात सुने, इनसे पूछे, इन्होंने बलोचिस्तान का कल्चर आज से एक हफ्ता पहले रिप्रेजेंट किया है, उस पर इनको किसी ने कुछ नहीं कहा। ये वहाँ पर वो इन्होंने अपना कल्चर डे अनाउंस किया, हमने वहाँ पे शिरकत की, इनको अप्रिशिएट किया और कहा कि इनका कल्चर बहुत अच्छा बलोचिस्तान का, लेकिन समझ में ये नहीं आ रही कि पूरे पाकिस्तान के अंदर योम पाकिस्तान के हवाले से तकरीब हो रही है, ऐसे में पख्तून कल्चर डे की कोई अहमियत ही नहीं, ना नेशनल लेवल पर ना इंटरनेशनल लेवल पर, कहाँ से आ गया, किसकी मार से किया गया? लेकिन उसामा मेरा सवाल यहाँ पर आपसे ये बनता है, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आपने किस हैसियत के अंदर प्रोग्राम खराब किया? आप भी एक तालबे इल्म है, आपके जो लोग वहां पर पढ़ते हैं वो भी एक तालबे इल्म है, दाऊद काकड़ और इनके दोस्त भी तालबे इल्म है, अगर आपको शिकायत थी तो आपको पंजाब यूनिवर्सिटी इंतजामिया के पास जाना चाहिए था। एक दो कल्चर तो नहीं होते ना जी, बलोचिस्तान कल्चर पेश होगा, बलोचिस्तान
हमारा बड़ा सुबह है, हम उनका इनका रिकॉर्ड करते हैं, लोगों का ये हमारे मेहमान है, हम इनकी इज्जत करते हैं। मेहमान नहीं है भाई, ये लाहौर, ये पंजाब उनका घर है, पंजाब बलोचियों का भी घर है, पश्तूनों का भी घर है, सराइकियों का भी घर है, तो ये मेहमान कहाँ से हो गए, ये तो अपने घर के अंदर मौजूद है ये लोग। बिल्कुल बिल्कुल सर, मैं एक बात इनका बात करना चाहूंगा सर, पाकिस्तान के बात के अंदर पख्तून कहाँ से आ गए, मुझे तो इतनी समझ नहीं आ रही अभी तक। अगर लेकिन उसामा मेरा सवाल वही उसामा, मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे सवाल का जवाब दे दें तो बेहतर होगा। मेरा सवाल आपसे सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपने किस हैसियत के अंदर प्रोग्राम को खराब करने की कोशिश की। आप पुलिस है, आप पंजाब यूनिवर्सिटी इंतजामिया के अंदर है, आपके ज्यादा बोलने के साथ आपकी बात में वजन नहीं आ जाएगा। जब तक आप मेरे सवाल का जवाब नहीं देंगे मैं आपको आगे नहीं जाने दूंगा। आपको इस बात का जवाब पहले देना पड़ेगा, हर हाल में आपको मेरी इस बात का जवाब देना पड़ेगा कि किस हैसियत के अंदर, किस पोजीशन के अंदर आपने इनके प्रोग्राम को खराब करने की कोशिश की है। मैं इनका मौकफ, मेरे प्रोड्यूसर मुझे बार बार कह रहे हैं कि इनका मौकफ सुने, लेकिन मेरा सवाल वही का वही है। ये लाख बोलते रहे, इनके बात करने से, इनके मुसलसल बोलने के साथ इनकी बात के अंदर वजन पैदा नहीं होगा। जब तक ये मेरे सवाल का जवाब नहीं देंगे मैं आगे नहीं जाने दूंगा। इनको मेरी इस बात का जवाब देना पड़ेगा कि किस हैसियत के अंदर इन्होंने पुलिसिंग की है, क्या ये पुलिस के अंदर है, ये यूनिवर्सिटी इंतजामिया के अंदर है, किस हैसियत के अंदर वहां पे इन्होंने तोड़फोड़ की। इन्हें कोई गिला था तो इन्हें पंजाब यूनिवर्सिटी इंतजामिया के पास जाना चाहिए था। लड़कियों के ऊपर इन्होंने तोड़फोड़ की, लड़कियों ने प्रोग्राम डिस्टर्ब किया, समय गाजी साहब बदतमीजी की, आप क्या इनसे पूछे ना ये सारी चीजें क्यों की, किस वजह से की। सर ये कोई सबूत दे दे सर, मैं वीडियो दे दूंगा। मेरा उसामा आपसे बड़ा हम्बल क्वेश्चन है, मैं बड़ा आराम से आपसे पूछ रहा हूँ कि वहां पे कुछ भी हो गया, वहां पे कुछ भी हो जाए, आप पुलिस हैं, आप यूनिवर्सिटी इंतजामिया हैं, आप कौन हैं, किस हैसियत में आपने ये पूछ लिया। आप बात कर सकते हैं, आपको पाकिस्तान का आईन तहरीर और तकरीर की इजाजत देता है, एहतजाज की इजाजत देता है, लेकिन आपको किसी के ऊपर तशद्दुद करने की पाकिस्तान का आईन, पाकिस्तान का कानून हरगिज इजाजत नहीं देता। आपने किस हैसियत के अंदर तशद्दुद किया, किस हैसियत के अंदर आपने प्रोग्राम को खराब करने की कोशिश की। उसामा मैं आपकी बात को तस्लीम कर लूं, फर्ज कीजिए एक मफरूजे के तौर पे मैं आपकी बात को तस्लीम कर लूं कि इन लोगों ने ये सब कुछ किया। मेरा सवाल तो आपसे ये है, आप पुलिस हैं, यूनिवर्सिटी इंतजामिया है, क्या है आप, आपने क्यों रद्द अमल शो किया। आपका काम था यूनिवर्सिटी इंतजामिया को बताते, आप पुलिस को बताते, हु आर यू। हमने यूनिवर्सिटी इंतजामिया को बताया, पुलिस को भी बताया हमने, और हमने सारे लोगों को बताया, इन्होंने आगे मामला शुरू किया। तो भाई फिर यूनिवर्सिटी के गार्ड का यूनिफॉर्म पहन के खड़े हो जाए ना आप। पाकिस्तान का झंडा ले रहे थे हम लोग, ये होते हैं वहां पर आके बातें करने वाले, वहां पर जीत पकड़ी पाकिस्तान के खिलाफ बातें करने वाले। जी दाऊद काकड़, ये बताइए कि उसामा का कहना यह है कि वहां पर आप पाकिस्तान के खिलाफ बातें कर रहे थे, इज इट राइट। सर आप बिल्कुल, ये इन लोगों की पॉलिसी यही है सर, हमें बदनाम करने की, हमें इंटी स्टेट करार देने के लिए। इन लोगों ने ये प्रोग्राम इसीलिए बनाया ताकि मैं हम लोग पाकिस्तान में इनको इंटी स्टेट करार दिया जाए। हालांकि आप प्रोग्राम देखे, हमारे लोगों ने पाकिस्तान के झंडे लगाए हुए, अपने सीनों पर पाकिस्तान के बेजेस लगाए हुए, ये लोग सरासर हमें पहले से पता था कि हमें इंटी स्टेट करार दे रहे हैं। उसामा इजाज से मैं बार बार मिला हूं, मैं कहता हूं कि आप लोग शर्पसंद हो, अगर बात करनी तो टेबल पे आके करो, लेकिन ये बात करते नहीं, सीधा तशद्दुद करते हैं। काकड़, उसामा का एक और इल्जाम है कि आपने खवातीन पर आवाजें कसे, आपने उनके ऊपर तशद्दुद किया, इसमें किस हद तक सदाकत है। सर आप जाके जिना अस्पताल में देखे, शेख जायद हॉस्पिटल में देखे, जिना अस्पताल में हम अभी भी, हमारे दो फीमेल वहां पे पड़ी हुई है, उनको स्टिचेस लगी है, ये इन लोगों ने हमला किया, हमने हमला नहीं किया। अगर ये लोग साबित करना चाहते हैं तो हमें हॉस्पिटल में साबित करा दें कि कौन सी लड़की वहां पे पड़ी हुई, इन पे तशद्दुद हुआ है। दाऊद आप चूंकि स्टूडियो में मौजूद हैं, आपको एडवांटेज है, मेरा ख्याल है कि हम उसामा की बात सुन लें तो बेहतर होगा, उसामा का पॉइंट ऑफ व्यू आ जाएगा, क्योंकि वो टेलीफोन लाइन के ऊपर है, हमें थोड़ा सा एज उन्हें देना चाहिए। जी उसामा फरमाइए, क्या कह रहे थे आप। हम ये कह रहे हैं खवातीन के ऊपर क्यों तशद्दुद किया गया, तालिबान में तशद्दुद क्यों, वहां का प्रोग्राम क्यों दे रखे, गाजी साहब क्यों बदतमीजी की गई, इसका जवाब दें ये लोग। उसामा ये तो अगर इन्होंने ऐसा किया है तो इस बात का जवाब तो हम इनसे जरूर लेंगे, लेकिन मेरा सवाल वहीं पे खड़ा है। लेकिन मेरे सवाल का तो आपने एक दफा भी जवाब नहीं दिया कि आप पुलिस हैं, आप पंजाब यूनिवर्सिटी इंतजामिया हैं, आप यूनिवर्सिटी गार्ड हैं,
क्या है आप, आपने किस पोजीशन के अंदर जो है वो इनके ऊपर तशद्दुद किया? आपको अगर कोई गिला था, कोई शिकवा था, कोई शिकायत थी आपके नजरिए के खिलाफ बात थी, तो आपको तो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी से रابطہ करना चाहिए था। असलम साहब मैं आपसे एक बात करना, अपने डिफेंस किया हमने, किसी पर इन पर कोई तशद्दुद नहीं किया, इन्होंने जाकर खवातीन का प्रोग्राम खराब किया, खवातीन का बदतमीजी की, समझ रहे हैं काजी साहब के साथ बदतमीजी की, मैं बार बार बात कर रहा हूँ, खवातीन का बदतमीजी हुई है, दायबाज के साथ बदतमीजी हुई है, क्यों हुई है, इसका जवाब चाहिए ना। उसामा इस वक्त क्या पोजीशन है आपके, कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया है? हेलो उसामा, मेरा आपसे सवाल ये था कि आपके कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया है, कुछ गिरफ्तारियों की इत्तला भी आ रही है। चले बहुत बहुत शुक्रिया उसामा एजाज, नाज़िम आला इस्लामी जमीयत तलबा हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू दिया, लेकिन हमारे सवाल का जवाब शायद उनके पास मौजूद नहीं था, बेहतर होता कि उनका जवाब आ जाता। हमारी टेलीफोन लाइन अभी भी खुली हुई है, इस्लामी जमीयत तलबा या जमात इस्लामी का कोई भी रहनुमा इस हवाले से अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहे, अपनी बात करना चाहे, तो हम हाजिर हैं, हम कोशिश करेंगे कि उनका पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो नाज़रीन तक पहुँचाएँ। हमारा सवाल मुख्तसर है, जामे है और एक ही है कि किस हैसियत के अंदर, फर्ज कीजिए पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर एक मफरूजे के तौर पे बात मान ली जाए कि पश्तून और बलोच तलबा ने वहां पर कुछ ऐसी हरकत की जिसमें ख्वातीन के ऊपर आवाजें कसे जाने थे या कुछ भी, वट एवर इज दैट, लेकिन क्या उनके पास इस्लामी जमीयत तलबा के पास ये इख्तियार है कि वहां पर तलबा के ऊपर तशद्दुद कर सके, उन्हें किसी कार्रवाई से रोक सके, जबकि दूसरी तंजीम के पास पंजाब यूनिवर्सिटी की इंतजामिया की जानिब से इजाजतनामा भी मौजूद था? इस तमाम सवाल का जवाब जो है लेने के लिए हमारी टेलीफोन लाइन्स खुली हैं, जमात इस्लामी के रहनुमा या इस्लामी जमीयत तलबा के लोग इस हवाले से अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहें तो हमारी टेलीफोन लाइन्स खुली हैं और हम उनके पॉइंट ऑफ व्यू के लिए हाजिर हैं। लेकिन यहाँ वक्त हो गया एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम दाऊद काकड़ से बात करेंगे और उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी लेंगे, जब अपने रिपोर्टर से भी राबता करेंगे और उनसे हकायक जानने की कोशिश करेंगे कि पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर आखिर ऐसा हुआ क्या था। यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।